तो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एरिस्टो कॉफ सिरप के बारे में। तो इसमें बेसिकली डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरमफेनिकॉल मेलेट होता है, जो कि ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर के अनुसार इसको 5 ml दिन में 3 बार लिया जाता है। याद रहे, जब भी मेडिसिन ले अपने डॉक्टर सलाह लें, सेल्फ मेडिकेशन कभी ना लें। और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए मेडिसिन से रिलेटेड, कैरियर से रिलेटेड, डी फार्मेसी से रिलेटेड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।